नमस्ते बच्चों, आप सब कैसे हैं? मेरा नाम योगेश कुमार साहनी है। आज मैं आप सभी को मूर्ख चिड़िया के बारे में बताना चाहूँगा। आज हमारा पाठ का नाम है पाठ 2 मूर्ख चिड़िया। आप सभी ने तो चिड़िया देखा ही होगा कि चिड़िया एक जगह से दूसरी जगह जाती है और एक जगह दाना चुगकर अपने बच्चों को भी खिलाती है और वह आसमान में उड़ना भी सिखाती है और खुद भी उड़ती है। तो आज हम उसी चिड़िया के बारे में, उसकी मूर्खता के बारे में आज इस पाठ में हम पढ़ेंगे। इस पाठ में एक चिड़िया और बंदर के बारे में बताया गया है। तो आओ हम उसको मिलकर जानें कि किस तरह से वह चिड़िया मूर्खता की तरह अपने कार्य को करती है। सर्दी का मौसम था और शाम भी हो रही थी। सभी जानवर अपने अपने घरों में छिपकर बैठे हुए थे। तो बच्चों, आप लोग भी सर्दी आते ही क्या करते हैं? बड़े बड़े कंबल, शॉल, स्वेटर पहनकर आप क्या करते हैं? घर में रहते हैं। उसी प्रकार जानवर भी अपने अपने घरों में छुपकर बैठे हुए थे। ऐसे में बंदरों का एक झुंड जंगल से गुजर रहा था। पास ही जंगल के किनारे में एक पेड़ पर पंछी रहती थी, यानी चिड़िया। वो चिड़िया अपने घोंसले में बैठी हुई थी, जिससे सभी बंदर उस पेड़ के नीचे आकर बैठते हैं। सभी बंदरों को क्या लगने लगी थी? ठंड लगने लगी थी, क्योंकि सर्दी का मौसम था। तो हमें बच्चों, जब हमें भी ठंड लगती है तो हम क्या करते हैं? ठंड से बचने के लिए स्वेटर पहनते हैं। उसी प्रकार बंदर ने भी एक उपाय सोचा, क्यों ना हम आग जलाकर हम क्या करें? अपने शरीर को गर्म कर लें। तभी उसी समय एक बंदर ने एक जुगनू को उड़ता देखकर वह उस जुगनू को पकड़ लेता है और कहता है, आज मैंने अंगार को पकड़ लिया है। आज इसे हम पत्तों में लिपटकर या लकड़ियों के सहारे हम इसे आग जलाएंगे और हम अपने शरीर को गर्म कर लेंगे, जिससे हमें सर्दी नहीं लगेगी। तभी सभी बंदर पास में ही पत्ते, लकड़ियाँ इकट्ठा करने लगे और इन सभी हरकतों को कौन? चिड़िया देख रही थी। तभी चिड़िया बोलती है, अरे तुम लोगों को पता नहीं, तुमने जिसे पकड़ा है वह अंगारा नहीं है। बंदरों ने उस तरफ ध्यान नहीं दिया और जुगनू को सूखी पत्तियों के ढेर पर रख दिया और फूंक मारने लगे। क्या बच्चों, आप बता सकते हैं इस छोटी सी जुगनू के आग जल सकती है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। तो इस कारण से बंदरों ने उस छोटी सी जुगनू को लेकर फूंक मारने लगे, ताकि जिससे वह आग जल सके। चिड़िया फिर बोल पड़ती है, अपनी सांसें बर्बाद मत करो, यह जुगनू है, अंगारा नहीं, इससे आग नहीं जलेगी। तो बच्चों, आप भी बता सकते हैं, क्या वह जुगनू से आग जल सकती हैं? बताओ बताओ। नहीं, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि वह एक छोटी सी जुगनू है और अंगारे अंगारे से क्या होती है? आग जलती है, और जुगनू से नहीं, वो तो एक उड़ने वाली छोटी सी जुगनू है। तो इस कारण से बंदरों ने उसे पकड़कर आग जलाने की कोशिश की, लेकिन चिड़िया ने क्या कहा? नहीं, इसे आग नहीं जल सकती। तभी उसमें से एक बंदर बोल पड़ा, तुम चली जाओ, हमारी चिंता मत करो। परंतु चिड़िया उनकी एक भी बात ना मानी और कहने लगी, अरे मूर्खो, जुगनू से आग नहीं जल सकती, यह एक छोटा सा चमकने वाला कीड़ा है। तभी बंदरों को बहुत गुस्सा आने लगा और एक बंदर चढ़कर उस चिड़िया को जोर से पकड़कर उसे ज़मीन में फेंक दिया और वह गिरते ही उस चिड़िया की गर्दन टूट गई और वह तुरंत मर गई। इसलिए कहा गया है, दूसरों को बिना मांगे सलाह देना बुद्धिमत्ता नहीं बल्कि मूर्खता होती है। तो देखा बच्चों, आप सभी ने किस तरह से चिड़िया ने उस बंदरों की मदद करनी चाहिए, लेकिन बंदरों ने नहीं समझी और उसका परिणाम क्या हो गया? उल्टा हो गया। इससे यह हमें ज्ञात होता है कि हमें सोच समझकर किसी भी कार्य को करना चाहिए।